बॉक्सों की आवाज बढ़ाओ। भाइयों ये कयुग्र सेन भूपाल, युग्र सेन भूपाल, सुनाऊ हाल प्रजा रहे राजी। जाकी कीरत की ध्वजा सुरग में बिरना महाराज युगसेन बड़े ही आदर्श राजा है भाइयों। अरे युगसेन भूपाल सुनाऊ हाल प्रजा रहे राजी, प्रजा रहे राजी। जाके कीरत की ध्वजा सुरग में बिरना गाजी। महाराज उग्रसेन बड़े आदर्श राजा हैं, जिनके यश कीरत की ध्वजा स्वर्ग में विराजमान है। भाइयों इधर जब काफी समय हो गया है, महाराज के घर में किसी बेटा या बेटी ने जन्म नहीं लिया है। परमात्मा की लीला बड़ी निराली है भाइयों। बेदाना की कैसी नाजारी निराली है, बेदाना की कैसी नाजारी निराली है। जाके भाव मेरे भगवत प्रेमियों, महारानी पवन रेखा बहुत सुंदर है, लेकिन इनके घर में किसी बेटा या बेटी ने जन्म नहीं लिया है। इधर महाराज उग्रसेन को लोग निर्बल कहते हैं, कोई मैया को बांझ बताता है। एक दिन मैया रो कर के कहने लगी है, प्राणेश्वर